अगर हमारी ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो हमारे आने वाली हर वीडियो आप तक पहुँचे। अगर आप चाहते हैं तो हमारे इस्लामिक स्कूल चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाइयों, दोस्तों, बहनों, आज मैं आपके सामने जो वीडियो शेयर करने वाला हूँ वो है किसी को अगर दमा हो, यानी खांसी हो, जो सूखी खांसी आती है और तंग करती है बिलखुसूस सर्दियों में, तो वो मेरे बहन भाई 7 मरतबा ये दरूद पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता व सल्लमता व बारकता, ये दरूद पढ़ें। और उसके साथ भी आदत कुल्ली दाइन व दवाइन व बारिक वसल्लम, ये दरूद पढ़ने के बाद इस आयत को सूरह मुमिन की आयत नंबर 114 और 115, अफ़हसिबतुम अन्नमा खलक़नाकुम अबसन व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन फ़तआलल्लाहुल मलिकुल हक़्क़ु ला इलाहा इल्ला हुवा रब्बुल अर्शिल करीम, इस आयत को 7 मरतबा पढ़ें, पानी पर दम करें और उसके बाद मरीज़ को वक्तन वक्तन पिलाएं। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला इस खांसी से, इस बीमारी से मरीज़ को सेहतयाब अता फरमाएगा। 7 मरतबा ये दरूद पढ़ने के बाद 7 मरतबा इस आयत को पढ़ना है। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला अफ़ा का नसीब फरमाएगा। अगर हमारी ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो हमारे इस्लामिक स्कूल चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुँचे और इससे मुस्तफ़ीद हों। आप हमारे लिए दुआ करें, हम आपके लिए दुआ को अल्लाह पाक हम सब का हामी नासिर हो। अगर हमारी ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो हमारे आने वाली हर वीडियो आप तक पहुँचे। अगर आप चाहते हैं तो हमारे इस्लामिक स्कूल चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर